आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। आज हम अपने लैपटॉप की रिपेयरिंग कराने के लिए जा रहे हैं। हम अपने लैपटॉप को बैग में रख कर टिर्री में सवार होकर चल देते हैं। संजय पैलेस पहुंचकर रिपेयरिंग करवाते हैं। पूरा दिन लैपटॉप की रिपेयरिंग कराने में चला जाता है। दुख की बात तो यह थी कि लैपटॉप फिर भी ठीक नहीं हो पाता है। बैठे बैठे बैटरी लो हो जाती है, फिर कुछ सस्ता सा खाते हैं। खा पी कर टिर्री से चल देते हैं अपने घर की ओर। हम अपने घर पहुंच जाते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें।